Hello dear students, I hope you all are doing well and I also hope that you are enjoying history lessons with me. So in the previous chapter we talked about the nationalism in Europe and in today's chapter we will be learning about nationalism in India. Okay, so let us quickly see what all I am going to teach you in this chapter. So we'll be beginning with the introduction part, then I'll be telling you about the First World War, the Khilafat Andolan and the non-cooperation movement. Then we'll be learning about different strands within the movement. Then we'll be learning about the civil disobedience movement. And finally, we will be learning about the sense of collective belonging, within the people of India. So let us quickly begin the chapter. See, in the previous chapter, we have learnt about nationalism in Europe, that how people of Europe, they understood their, their own identity, they could understand their sense of belongingness, and then they formed the nation state, right? In the entire Europe, nation states came into existence, right? So this modern nationalism was associated with the formation of nation states. So when we talk about modern nationalism, so it is basically associated with the formation of nation states, that how nation states come into existence, right? In India, like many other colonies, the growth of modern nationalism is connected to the anti-colonial movement. Now in India, India was a colony of Britain and the people of Britain were, torturing people of India, right? They were taking advantage of, people of India. They were draining the wealth from India. So gradually people of India realized that, the policies of British are very, very bad and they are exploiting us. Okay, so anti-colonial movement started in India. In the previous chapter, I taught you about anti-imperialistic movements, right? So anti-colonial movements means the movements which were against the British government. British government was ruling India, right? So India was a colony of Britain. So many movements took place in India that were against the British rule in India, right? So like this, people of India, they could connect with each other. Unko samajh mein aaya ki nahi, Britishers ko ab jana padega, hame hamara khud ka rajya chahiye yahan par. To unhone bahut sare movements Britishers ke against chalaye. So is chapter mein hum kuch movements ke bare mein baat karenge, jaise non-cooperation movement, civil disobedience movement, right? So let us quickly have a look. Let us begin with the First World War, Khilafat and non-cooperation. You all know in the previous chapter, I have told you about First World War, right? Balkan States wala humne pura dekha tha ki kis tarike se World War I ka wo ek mudda bana and then World War I began. So, the First World War happened between 1914 to 1918. It created a new political and economic situation in the years after 1919. Okay, तो क्या हुआ? First World War was ended in 1918. जैसे ही First World War end हुआ 1919 onwards, एक नया political और economic situation arise हुआ India में. कैसे? India faced various problems during the war period. Now you all know wars are very expensive. War comes with a heavy price, right? एक तो बहुत सारे soldiers मर जाते हैं, खर्चा बहुत होता है, देश में महंगाई बहुत बढ़ जाती है, right? So अब many Indians were also participating in World War I. बिचारे उनकी इच्छा नहीं थी, लेकिन they were forced to participate, right? तो बहुत सारे problems India को face करने पड़े इसके अलावा भी. See, so what happened? First of all, income tax was introduced. अभी तक there was no concept of income tax, right? But as World War I ended, Britishers also had suffered a loss, right? So Britishers ने क्या किया? India के ऊपर income tax लगा दिया. लोग whatever income they are earning, they have to pay टैक्स ऑन इट. जैसे आज के टाइम पर हम देते हैं इनकम टैक्स, तो इन्होंने सबसे पहले उसकी शुरुआत करी थी ब्रिटिशर्स ने. सो दे इंट्रोड्यूस्ड इनकम टैक्स फर्स्ट ऑफ ऑल, विच इज अ बर्डन ऑन पीपल, राइट? एंड देन द प्राइसेस ऑफ कस्टम ड्यूटीज वर डबल्ड बिटवीन 1913 एंड 1918. कस्टम ड्यूटी मतलब द गुड्स विच वर कमिंग फ्रॉम ब्रिटेन इन इंडिया, उसके ऊपर उन्होंने कस्टम ड्यूटी एक्स्ट्रा कर दी. इससे क्या होगा? गुड्स क्या होंगे? महंगे हो जाएंगे. विच लेड टू अ वेरी डिफिकल्ट लाइफ फॉर कॉमन पीपल. तो इससे कॉमन लोगों की जो लाइफ थी, इट बिकेम वेरी वेरी डिफिकल्ट, राइट? बिकॉज महंगाई बढ़ेगी तो उसका असर किस पे पड़ेगा? आम लोगों पर ही पड़ेगा ना, अमीरों पर तो पड़ेगा नहीं. अगर वेजिटेबल्स महंगे हो रहे हैं इंडिया में, जैसे हम कई बार देखते हैं कि प्याज बहुत महंगा हो रहा है ना. प्याज अभी कुछ दिनों पहले लेमन्स वर वेरी वेरी एक्सपेंसिव, राइट? नींबू के प्राइसेस बहुत ज़्यादा महंगे हुए थे, आई थिंक 400 रुपये किलो के आसपास नींबू बिक रहे थे, है ना? तो
इससे अंबानी को तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, इससे किसको फर्क पड़ता है, मिडिल क्लास लोगों को, राइट, कॉमन लोगों को। सो उस टाइम पे भी ऐसा ही हो रहा था कि जब प्राइसेस, इन्फ्लेशन बहुत बढ़ रहा था, इनकम टैक्स लग गया था, राइट, तो इससे कॉमन लोगों की लाइफ बहुत डिफिकल्ट हो गई। देन हार्डशिप्स डिड नॉट एंड आफ्टर द वॉर वॉज ओवर, एंड ये हार्डशिप्स वॉर के खत्म होने के बाद भी खत्म नहीं हुए, कि पहले तो लग रहा था कि चलो ब्रिटिशर्स वर प्रोमिसिंग इंडियंस दैट यू पार्टिसिपेट इन वर्ल्ड वॉर वन, सी पीपल वर नॉट रेडी टू फाइट वर्ल्ड वॉर वन ऑन द बिहाफ ऑफ ब्रिटिशर्स, वाई वुड इंडियंस टेक पार्ट इन वर्ल्ड वॉर वन, है ना, क्यों करेंगे वो बेचारे, वहां पे उनकी जान को खतरा है। ब्रिटिशर्स मेड अ फेक प्रॉमिस दैट इफ यू विल पार्टिसिपेट इन वर्ल्ड वॉर वन विल गिव यू सम काइंड ऑफ फ्रीडम, लोग थोड़े से उनकी बातों में आ गए एंड देन दे पार्टिसिपेटेड। एज द वर्ल्ड वॉर वन गॉट ओवर, लोगों को लगा कि अब हमें थोड़ी सी राहत मिलेगी, बट द सिचुएशन वॉज कम्प्लीटली डिफरेंट। क्या हुआ, इंडिया स्टार्टेड फेसिंग मैनी मोर प्रॉब्लम आफ्टर द वॉर, इनकम टैक्स आ गया, इन्फ्लेशन बढ़ गया, टैक्सेस बढ़ गए, द लाइफ बिकेम वेरी वेरी डिफिकल्ट फॉर द कॉमन पीपल। देन वॉट हैपेंड, इंक्रीज इन डिफेंस एक्सपेंडिचर, डिफेंस का जो एक्सपेंडिचर था वो बहुत ज्यादा महंगा हो गया। एज आई टोल्ड यू, ब्रिटिशर्स टुक पार्ट इन वर्ल्ड वॉर वन, तो उनके लिए भी द वॉर केम विद अ हैवी कॉस्ट, राइट, सो डिफेंस के एक्सपेंडिचर उनको और बढ़ाने पड़ गए। प्राइसेस इंक्रीज्ड थ्रू द वॉरियर्स, नाउ ऑब्वियसली द प्राइसेस, महंगाई तो बढ़ेगी, जब जब वॉर होते हैं महंगाई बढ़ती है। जैसे अभी हम क्या देख रहे हैं, यूक्रेन और रशिया के अंदर वॉर चल रहा है, तो क्या देख रहे हैं, ऑफन इन द न्यूज पेपर्स वी गेट टू रीड द आर्टिकल्स की भाई अब महंगाई बढ़ेगी, तो वॉर्स जैसे जैसे होते हैं महंगाई बढ़ती जाती है, तो उस टाइम पे भी यही हो रहा था। फोर्स्ड रिक्रूटमेंट इन रूरल एरियाज, ब्रिटिशर्स वर फोर्सिंग पीपल, फोर्स्ड रिक्रूटमेंट मीन्स दे वर फोर्सिंग पीपल अगेंस्ट द विल ऑफ पीपल, ब्रिटिशर्स वर टेलिंग कि भाई नहीं, यू कम एंड फाइट द वॉर, बिकम अ सोल्जर, अननेसेसरली दे वर फोर्सिंग पीपल, सो दिस वॉज द फोर्स्ड रिक्रूटमेंट इन द आर्मी, लोगों की इच्छा के विरुद्ध, उनका मन नहीं था बिल्कुल भी, लेकिन जबरदस्ती उनको उन्होंने आर्मी में भर्ती करवाया। ड्यूरिंग 1918-19 एंड 1920-21 क्रॉप्स फेलियर इन मेनी पार्ट्स ऑफ इंडिया रिजल्टिंग इन शॉर्टेज ऑफ फूड अकंपनीड बाय एन इन्फ्लुएंजा एपिडेमिक। नाउ 1920 to 1921, क्रॉप्स फेल हो गए बहुत सारे प्लेसेस पे इंडिया में, राइट, तो उससे क्या हुआ, शॉर्टेज ऑफ फूड होगा, साथ ही साथ जो सोल्जर्स वर्ल्ड वॉर वन में लड़ाई करने दूसरे कंट्रीज में जा रहे थे वो अपने साथ बीमारियां भी लेकर आ रहे थे, तो बीमारियां भी बहुत फैल रही थी, राइट, एपिडेमिक्स। एपिडेमिक क्या होते हैं, जो किसी एक पर्टिकुलर एरिया में फैलते हैं, राइट, पेंडेमिक्स कौन से होते हैं, जो पूरे ऑल ओवर वर्ल्ड में फैलते हैं, जैसे कोविड, कोविड इज अ पेंडेमिक, राइट। नाउ अब ये सारे प्रॉब्लम्स इंडिया के अंदर चल रहे हैं, सो एट दिस स्टेज अ न्यू लीडर अपीयर्ड एंड स्ट्रगल्ड एंड सजेस्टेड अ न्यू मोड ऑफ स्ट्रगल। नाउ ये सारे प्रॉब्लम्स इंडिया के अंदर बहुत सारे चल रहे हैं, लोग त्राही त्राही कर रहे हैं, बहुत ज्यादा परेशान है, तो ऐसे टाइम पे एक नया लीडर आया और उन्होंने एक नया न्यू मेथड स्ट्रगल का सजेस्ट किया। क्या था वो मेथड, लेट अस क्विकली सी। सो नाउ वी आर गोइंग टू लर्न अबाउट दैट पर्टिकुलर लीडर हु इज महात्मा गांधी। सो इन जनवरी 1915 महात्मा गांधी रिटर्न टू इंडिया फ्रॉम साउथ अफ्रीका एंड स्टार्टेड अ मूवमेंट कॉल्ड सत्याग्रह। जनवरी 1915 में महात्मा गांधी केम बैक फ्रॉम साउथ अफ्रीका, ठीक है, सी दैट इज वाई इन जनवरी, आई थिंक महात्मा गांधी केम ऑन 9th जनवरी फ्रॉम साउथ अफ्रीका, दैट इज वाई 9th जनवरी को वी सेलिब्रेट NRI डे इन इंडिया। महात्मा गांधी भी इंडिया से कहाँ गए थे, साउथ अफ्रीका, तो NRI तो हुए, राइट, ओके, सो दिस इज समथिंग एक्स्ट्रा बट जस्ट वॉन्टेड टू टेल यू। सो महात्मा गांधी केम बैक फ्रॉम साउथ अफ्रीका इन जनवरी 1915 एंड ही स्टार्टेड अ मूवमेंट कॉल्ड सत्याग्रह। नाउ सत्याग्रह मीन्स, सत्य मीन्स ट्रूथ, राइट, सत्य का आग्रह इज कॉल्ड सत्याग्रह, राइट, सो ही स्टार्टेड अ डिफरेंट काइंड ऑफ मूवमेंट सत्याग्रह विच इज नॉन वायलेंट, राइट, बिकॉज महात्मा गांधी नेवर बिलीव्ड इन वायलेंस, ओके, सो यू कैन सी इन द पिक्चर महात्मा गांधी इज हियर, ओके, अलॉन्ग विथ सम अदर पीपल, ओके, सो वॉट इज सत्याग्रह, इन एग्जाम इट माइट कम डिफाइन सत्याग्रह, सो वॉट विल यू राइट, सो सत्याग्रह इज अ नॉवल वे ऑफ फाइटिंग द कॉलोनियल रूल इन इंडिया। नॉवल मीन्स अ न्यू वे, अ डिफरेंट वे, राइट, सो इट इज अ डिफरेंट मेथड ऑफ फाइटिंग द कॉलोनियल रूल ऑफ इंडिया। कॉलोनियल्स कौन थे, ब्रिटिश, राइट, सो ही सत्याग्रह में महात्मा गांधी सजेस्टेड अ न्यू वे ऑफ फाइटिंग द ब्रिटिशर्स, ओके, सो वॉट इज दिस न्यू वे, इट इज नॉन एग्रेसिव, एज आई टोल्ड यू,
गुस्सा तो करना ही नहीं था, बिल्कुल भी वॉयलेंस नहीं करना. गुस्से से क्या आता है, वॉयलेंस आता है, तो गुस्सा बिल्कुल नहीं करना. नॉन अग्रेसिव मेथड है, पीसफुल मास एजिटेशन अगेंस्ट ऑप्रेशन एंड इनजस्टिस. सो उन्होंने क्या बोला कि पीसफुली सब लोग क्या दिखाएंगे, अपना गुस्सा दिखाएंगे किसके खिलाफ, जो भी ब्रिटिशर्स ऑपरेशन कर रहे हैं और हमारे साथ इनजस्टिस कर रहे हैं ना, उसके अगेंस्ट वी विल बी ऑल गैदर्ड टुगेदर एंड वी विल बी डूइंग शांति से, एक बिल्कुल शांतिपूर्ण तरीके से एक सत्याग्रह करेंगे. ओके, सत्याग्रह मीन्स इंसिस्टेंस ऑन ट्रूथ. सत्य का आग्रह, एज आई टोल्ड यू, इज कॉल्ड सत्याग्रह, इंसिस्टेंस ऑन ट्रूथ. ओके, सत्य पे ही वो जोर फोकस कर रहे थे कि सच क्या है. सत्याग्रह एम्फेसाइज द पावर ऑफ ट्रूथ एंड द नीड टू सर्च फॉर द ट्रूथ. ओके, अकॉर्डिंग टू महात्मा गांधी, पीपल कैन विन अ बैटल विद नॉन वायलेंस विच विल यूनाइट ऑल इंडियंस. सो महात्मा गांधी क्या सोचते थे कि यू नो पीपल कैन विन एनी बैटल विद नॉन वायलेंस, राइट, विद अ पीसफुल वे. ओके, एंड इट विल यूनाइट एवरी वन टूगेदर, इट विल यूनाइट ऑल द इंडियंस टूगेदर. सो वी नो, वी ऑल नो कि अगर हम यूनाइट होकर के कोई काम करते तो ज्यादा सक्सेसफुल होता है, राइट. यूनिटी इज बेस्ट, है ना. तो महात्मा गांधी सजेस्टेड दैट वी ऑल शुड यूनाइट टुगेदर अगेंस्ट द ब्रिटिशर्स. तो जब बहुत सारे लोग ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट हो जाएंगे तो ब्रिटिशर्स कमजोर पड़ जाएंगे और फाइनली उनको हमारी बात माननी पड़ेगी, राइट. सो महात्मा गांधी वॉन्टेड दैट एवरीबडी शुड कम अप टुगेदर, ऑल द सेक्शंस ऑफ इंडिया, एवरीबडी शुड कम अप टुगेदर एंड एक नॉन वायलेंस तरीके से विल बी डूइंग यू नो पीसफुल प्रोटेस्ट अगेंस्ट दीज कॉलोनियल रूल. सो सत्याग्रह इज अ मॉरल फोर्स, नॉट रेजिस्टेंस. ओके, गांधी जी ऑर्गेनाइज सत्याग्रह मूवमेंट्स इन चंपारण इन 1917. तो अब इन दिस वी आर गोना लर्न अबाउट सत्याग्रह, राइट. तो इसमें उन्होंने तीन आंदोलन किए थे. तो द फर्स्ट मूवमेंट विच वी आर गोना लर्न इज चंपारण. सो चंपारण कहाँ पर है? चंपारण है बिहार में, राइट. सो महात्मा गांधी, देर वॉज सम मूवमेंट गोइंग ऑन इन बिहार एंड महात्मा गांधी सपोर्टेड इट. तो हम देखते हैं वो क्या था. सो महात्मा गांधी ट्रेवल टू चंपारण इन बिहार, चंपारण इज इन बिहार एज आई टोल्ड यू, टू इंस्पायर द पेजेंट्स टू स्ट्रगल अगेंस्ट द ऑप्रेसिव प्लांटेशन सिस्टम. तो उस टाइम पे इंडिगो का कल्टिवेशन होता था, राइट. कलर्स का तो उस टाइम तक आविष्कार हुआ नहीं था, है ना. तो और अगर हो भी गया था तो ब्रिटिशर्स को क्या करना था, सिर्फ खुद का प्रॉफिट बढ़ाना था. तो उन वो क्या करते थे, ब्रिटिशर्स यूज टू आस्क फार्मर्स कि तुम क्या करो, इंडिगो को कल्टीवेट करो, है ना. अब इंडिगो कल्टीवेशन में प्रॉब्लम क्या आती है कि जो लैंड होता है ना उसकी फर्टिलिटी खत्म हो जाती है, राइट. सो पेजेंट्स वर अगेंस्ट दिस थिंग. ओके, कि भाई हम नहीं करेंगे ये इंडिगो का कल्टिवेशन, है ना. सो दे वर अगेंस्ट इट, द पेजेंट्स. सो महात्मा गांधी वेंट टू चंपारण एंड ही सपोर्टेड और फाइनली ब्रिटिशर्स को उनकी बात माननी पड़ी, ठीक है. तो ये पहला जो आंदोलन उन्होंने किया था वो किया था चंपारण में इन 1917. देन द सेकेंड मूवमेंट वॉज इन खेड़ा. खेड़ा इज अ डिस्ट्रिक्ट ऑफ गुजरात. ओके, सो ये कब हुआ, दिस ऑल्सो हैपेंड इन 1917 ओनली. इट वॉज लॉन्च्ड फॉर पेजेंट्स विच वर अफेक्टेड बाय अ क्रॉप फेलियर, ओके, एंड प्लेग एपिडेमिक. ओके, तो अब क्या हुआ, उस टाइम पे प्लेग की बीमारी फैली थी, ओके, और फसलें भी सारी खराब हो गई थी. बट स्टिल ब्रिटिशर्स वर सेइंग कि यू गिव अस रेवेन्यू. अब जब फसलें ही नहीं हुई तो रेवेन्यू बेचारे कहाँ से टैक्स देंगे लोग, राइट. सो गांधी जी ही ऑर्गेनाइज सत्याग्रह टू सपोर्ट द पेजेंट्स ऑफ द खेड़ा डिस्ट्रिक्ट ऑफ गुजरात डिमांडिंग रिलैक्सेशन एंड रेवेन्यू कलेक्शन. ब्रिटिशर्स का काम क्या था, सिर्फ रेवेन्यू कलेक्ट करना और लोगों को बिल्कुल इग्नोर करना. उनको बिल्कुल लोगों के हित की चिंता नहीं थी, राइट. उनको सिर्फ टैक्स कलेक्शन पे और रेवेन्यू पे ध्यान रहता था. सो दे वर डिमांडिंग, द पेजेंट्स वर डिमांडिंग कि भाई क्रॉप्स फेलियर भी हो गया है, ऊपर से प्लेग की बीमारी भी फैली हुई है, आप हम पे इतना टैक्स मत लगाओ. बट ब्रिटिशर्स वर नॉट रेडी टू लिसन. सो फाइनली महात्मा गांधी केम टू खेड़ा विच इज इन गुजरात एंड ही यू नो अलॉन्ग विद पेजेंट्स ही डिड अ मूवमेंट अगेंस्ट द ब्रिटिश टू गिव द रिलैक्सेशन इन द रेवेन्यू. देन थर्ड मूवमेंट हैपेंड इन अहमदाबाद. सो इन अहमदाबाद इन 1918. ओके, सो इन 1918 महात्मा गांधी वेंट टू अहमदाबाद टू ऑर्गेनाइज अ सत्याग्रह मूवमेंट अमंगस्ट कॉटन मिल वर्कर. तो उस टाइम पे अहमदाबाद में कॉटन मिल के जो एम्प्लॉयज थे दे वेंट ऑन स्ट्राइक. वाई? बिकॉज उस टाइम पे अभी हमने क्या देखा, प्लेग भी फैल रहा था, राइट. तो जब ये प्लेग फैला
तो जो अहमदाबाद के मिल के जो ओनर थे उन्होंने प्लेग बोनस दिया लोगों को। नेक्स्ट ईयर 1918 में उन्होंने क्या बोला कि अब हम बोनस नहीं देंगे। तो जो एम्प्लॉयज थे वो गुस्से में आ गए, वो बोले भाई ऐसे कैसे, महंगाई भी बहुत बढ़ रही है, जब क्रॉप फेलियर होगा, बीमारियां फैलेंगी तो क्या होगा, महंगाई बढ़ेगी ना। सो द वर्कर्स डिमांडेड दैट वी नीड द बोनस राइट, बट द ओनर डिनाइड। सो महात्मा गांधी केम टू अहमदाबाद अलॉन्ग विद दीज वर्कर्स। उन्होंने क्या किया, उन्होंने, महात्मा गांधी वॉज वेरी स्मार्ट, तो उन्होंने कहा कि भाई तुम एकदम से डबल पूरी सैलरी का बोनस मांगोगे तो ये कभी नहीं मांगेंगे, है ना। तो फिर उन्होंने 50% किया, फिर फाइनली महात्मा गांधी ने कहा कि 35% पे मान लेते हैं। तो फाइनली फिर महात्मा गांधी ने आंदोलन किया अहमदाबाद में, और फिर मजदूरों की 35% बोनस की जो बात थी वो मान ली ब्रिटिशर्स ने, एंड देन अहमदाबाद का उनका ये जो आंदोलन था इट वॉज सक्सेसफुल। ओके, सो दिस वॉज अबाउट दीज थ्री मूवमेंट्स विच गांधी जी स्टार्टेड।